Hi friends, welcome to this video and a group or community of people who believe in good health, drugless modes and enjoying good health without any drugs, as well as being self-dependent, reliant on self for healing. So आज मैं आपके सामने क्रिया योग के विषय में थोड़ा सा और बताना चाहूँगी। सबसे पहले तो ये जानिए कि हम क्रिया योग हमेशा स्पाइन से क्यों शुरू करते हैं, क्योंकि स्पाइन में मोटर नर्व्स हैं। जो स्पाइन एक ऐसी चीज़ है हमारी बॉडी और ब्रेन के बीच में कनेक्शन पैदा करती है। तो जब हम क्रिया योग करते हैं तो हमारी स्पाइन के पोर्शंस, यस आई हैव गॉट दिस हर्ट बिकॉज आई न्यू दैट, बिकॉज मैं कुछ ऐसा अनफोल्ड करने वाली हूँ जो शायद बहुत बड़ी कम्युनिटी को फ़ायदा देने वाला है। कुछ रहस्य होता है, हाँ, इट हैपन्स, आई नो। तो क्या है कि स्पाइन आपकी जागृत हो गई, हाँ, तो आपके हर अंग में, हर पेरिफेरी में कॉन्शियसनेस, अवेकनिंग, यानी जो ब्रेन सिर्फ सेलेक्टिव तरीके से होता है, आपकी पूरी बॉडी में एक यूनिटी आ गई। तो यूनिटी में हमेशा स्ट्रेंथ होती है। जैसे अगर मान लीजिए 4 लोग हैं घर के अंदर, या हमारे 6 सेंसरी ऑर्गन्स हैं, 7वां जो है हमारा ब्रेन है जो डिसाइड करता है। तो अगर घर के 4 लोग आपस में यूनाइट नहीं रहेंगे, एक इधर जा रहा है एक उधर जा रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि घर की हालत क्या हो सकती है। उसी तरह से हमारी भी जो सेंस ऑर्गन्स हैं, हमारी सारी जो विजिबिलिटी, सब कुछ जब यूनिसन में आता है, हाँ, दैट इज़ ट्रू, विदाउट चॉइस, मतलब विद अवेयरनेस, विद चॉइस, तो क्या होगा कि हम, अच्छा एक बात और देखिएगा, जब मुसीबत आती है तो सब एक होते हैं, हाँ, उस मुसीबत का सामना करने के लिए। तो क्यों ना हम हमेशा एक रहें। तो हमारी बॉडी के जितने भी पार्ट्स हैं, चाहे वो पेरिफेरल है चाहे इंटरनल है, जब सेम यूनिटी में आ जाते हैं, दे बिकम द पावर हाउस ऑफ द यूनिवर्स। Yes, now this powerhouse can do at will anything that they want to, any change that they want to. इसीलिए हम लोग, स्टूडेंट है उसको पढ़ने की जगह है, तो बजाय उसकी एनर्जी 10 जगह डाइवर्ट हो और वो कहीं भी अचीव ना कर पाए, और उसको अचीव करना है, तो वो पावर हाउस बने टू अचीव द गोल। अपना जो लाइफ का मिशन है उसको पूरा करे। वक्त रहते हर एक इंसान अपने अपने समय की ज़रूरतें, अपनी जिम्मेदारियां, अपने गोल्स, अपने मिशन, अपनी पर्सनल हैप्पीनेस, सब की जिम्मेदारी एक सिंपल सी चीज़ से कर सकता है। क्रिया योग से आप प्रैक्टिस करिए। आपको शुरुआत में आपका मन नहीं मानेगा, क्योंकि माइंड है ना, वो हमेशा डाइवर्ट करने का भी काम करता है। ये तो हमारा काम है कि उस माइंड को कैसे ट्रेन करा जाए। माइंड हैबिट्स पर चलता है, हाँ, तो जब हैबिट्स पर चलता है तो उसको हैबिट नहीं है कंट्रोल होने की या चैनलाइज होने की। तो अब हम क्या कर सकते हैं माइंड को के लिए, कुछ हैबिट्स। अगर हमने क्रिया योग अपनी हैबिट बना ली, उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ 21 दिन बिना दिमाग को रोल दिए आप करते जाइए, हाँ। जब वो हैबिट बन जाएगी तो माइंड उसको एक्सेप्ट कर लेगा 21 दिन में। जब वो एक्सेप्ट कर लेगा, देन यू कैन अचीव एनीथिंग। तो जब जैसे सन रेज होती हैं वो सब तरफ बिखरी हुई हैं, लेकिन अगर हम एक मैग्नीफाइंग ग्लास लगा देते हैं तो वो सन रेज कंसनट्रेट होके दे कैन बर्न द पेपर। सेम इज़ ट्रू फॉर, सेम चीज़ सच है हमारे इस क्रिया योग के लिए कि पूरी एनर्जी को हमने उठाकर
एक जगह कंसंट्रेट कर दिया, देन यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट यू कैन मेक आउट ऑफ इट, इट्स यू। तो शुरुआत करिए क्रिया योग से। थैंक यू। फिर मिलते हैं